आज है गोवर्धन पूजा, तो हम बनाएंगे अन्नकूट की सब्जी। ये देखिए, इसमें सारी सब्जियां मिक्स अच्छी तरह से। नमक, कढ़ाई छोटी पड़ गई है, सब्जी है ज़्यादा। चम्मच भर के लाल मिर्च, हल्दी, गरम मसाला। इधर बनाई है मैंने कढ़ी, बाजरा, जो कि कढ़ी के साथ खाया जाता है।